वेलकम भाई लोग एंड गुड मॉर्निंग ऑल। संडे मॉर्निंग हमारा आज का रूटीन बताऊंगा मैं आपको, और हेल्दी पिजन के चिक्स कैसे निकालने हैं। और एक बात, यदि कबूतर के बच्चे बीच में ही पालना जो है, कबूतर बंद कर देता है कभी कभी। एक ही बच्चों को दाना देता है, दूसरों को नहीं देता। उस टाइम में एक बच्चा छोटा हो जाता है और एक बच्चा हेल्दी हो जाता है, या फिर कभी कभी दोनों को पालना बंद कर देती है। तो उसके लिए मैंने खुद अपने हाथों से हैंड फीड का फार्मूला बनाया है, वो मैं दिखाऊंगा। पहले मैं आपको फीडिंग करके बताऊंगा किस प्रकार से फीडिंग करना है, फिर उसके बाद में मैं आपको दवाई भी बताऊंगा, खांसी की दवा। अब बोलेगी कि हर बार मैंने अलग अलग दवा क्यों बताया। जितने बार भी बताया ना, तीनों टाइम में रिलीफ सबको हुआ है, लेकिन जितने बार भी बताया तो मैं खुद अपने आप को अपग्रेड करते हुए लेके गया। तो अभी सबसे बेस्ट वाली दवा मैं आपको बताऊंगा इसमें, ठीक है। तो चलो चालू करते हैं। भाई ये अपनी खनी है, अब तो सब दाना खा रहे हैं और आपको शौक कराना है तो करा दूं। ये देखो, ये बच्चा अभी बड़ा हो चुका है, पिछले वीडियो में दिखाया था मैंने। ये भी हैंड फिट के ऊपर में ही है भाई, ठीक है। अभी इसका साइज देखो, अच्छा खासा बड़ा हो चुका है। मैं आपको एक बताता हूँ, जब भी आप खनी बनाओ ना, तो उसके अंदर में एक तो पारा रखा करो, जो मड़के के ऊपर में रखते हैं हम, झाक नहीं बोलते उसको, वो रखा करो। या फिर मैंने ना ये खनी में ही इस प्रकार से, ये जो आपको दिख रहा है कैमरे में, पता नहीं दिख रहा है नहीं दिख रहा है, मैंने वाटी से इसको दबा दिया था ढक्कन से, तो उसकी वजह से यहाँ पे अंडा वो अंडे लेके बरोबर प्रॉपर बैठ जाते हैं, ठीक है। अभी उसके बाद में हम लोग ना अभी हैंड फिट के बारे में देखेंगे। ये दोनों को, एक को हैंड फिट करना है और एक को माता की बीमारी आ गई है, दोनों को देखेंगे अभी क्या करेंगे और कैसे करेंगे। कहूँगा कि ये जो बच्चा है और वो जो बच्चा था, ये दोनों एक ही बच्चे थे, लेकिन बीमारी की वजह से जो है इसको फीडिंग देना बंद कर दिया। तो अभी इसको हम लोग फीडिंग कैसा करेंगे ये बताऊंगा मैं आपको, और साथ में दवा कौन सी देना है। इसको भी सर्दी हो गई थी, ठीक है। अभी तो इसकी सर्दी सुधर गई है पूरी। सबसे पहले ये जो पाउडर है, ये पाउडर को बस इतना सा इसमें पानी मिला दूंगा मैं। पानी मिला के थोड़ा सा, ये जो पाउडर है, ये पाउडर का रिजल्ट बहुत बढ़िया है, क्योंकि इसमें सभी कंटेंट्स है, विटामिन ए, D3, E कोटेड, ये वाई मिनरल का है। ये इसको ब्रीडिंग फार्मूला भी बोलते हैं, फर्टिलिटी है। 1 किलो का सिर्फ कितने रुपए का आता है ये, 180 रुपये का आता है। प्रजनन क्षमता के लिए भी चलता है, जो इनफर्टिलिटी के लिए भी यही चलता है। तो पाउडर को मैं थोड़ा सा बस थोड़ा सा नहीं जैसा दे दूंगा इसके अंदर में। हफ्ते में 1 ही बार देना है ये पाउडर। अभी इसको हम लोग अच्छे से मिक्स करेंगे, और इतना ही पतला रखना है लिक्विड, ठीक है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना। उसको हम लोग ये इंजेक्शन में खींच के इसके सामने ट्यूब भी आती लगाने की, जो मेरे पास में अभी तक के अरेंज नहीं हो पाई है। जिस दिन अरेंज होंगी मैं आपको बताऊंगा। ये ऐसा पकड़ के, इसकी चोंच ऐसी पकड़ के इसको पिला देना, ठीक है, ज़्यादा प्रेशर से नहीं। सीरीज इससे बड़ी लेनी है, क्योंकि इसकी नोक बहुत छोटी है, नीचे में तो तकलीफ होती है। ये हो गया फीडिंग इसको, ठीक है, प्रॉपर फीडिंग हो गया। पूरा फुल नहीं करना है इसका कोटा, ठीक है। इसके साथ में इसको थोड़ी सी सर्दी है, तो मैं ये इसका जो है
अजिथ्रोमाइसिन का 500 का टैबलेट जो है, मैं आपको बोला था जो सर्दी की दवा दिखाऊंगा, ये टैबलेट का 6 टुकड़े करना है और 1 टुकड़ा देना है कबूतर को। ठीक है, मैं लेके आ रहा हूँ। इस दवा का 6 से 7 टुकड़े करने के बाद में, ये सब जेनेरिक से लिया हुआ है तो सस्ती पड़ती है दवा। इसको कफ था इसलिए हम इसको इसके साथ में ये दे रहे हैं, ये इतनी गोली दे देंगे हम इसको। और हो गया सेट भाई। ये अभी 7 से 8 दिन हो गए जो मैं हैंड फीडिंग से चला रहा हूँ इसको। उस दिन के बाद में बाहर निकाल लूँगा, अगले 7 दिन तक के मेरे को चलाना है, फिर अपने आप से दाना लेना वो चालू कर देगा। इसके साथ में इसको मेट्रोजिल का भी देने का है। मेट्रोजिल का 100 mg का टैबलेट, ये 200 mg का है, तो इसको मैं आधा करूँगा। इसको आधा करके देनी है, क्योंकि इसके गले में जो हम लोग जो दाना खिलाते तो इन्फेक्शन बन जाता है कभी। इसके गले में बन चुका था इन्फेक्शन, इसलिए मेट्रोजिल दिया इसको। ठीक है, अभी जो है आपके सामने दिखाऊंगा मैं कुछ करूँगा, है ना। इसके पहले की वीडियो में आपको बताया था कि कबूतरों के लिए मिट्टी, तो मैं वीक में एक बार कबूतरों को मिट्टी देता हूँ। ये मिट्टी कैसी बनानी है मैंने वीडियो डाला हुआ है, मेरे प्लेलिस्ट में जाके आप देख लो। इतनी मिट्टी डालने के बाद में इसके ऊपर मैंने ये जो अंडे के छिलके होते हैं उसको सुखा के, मुर्गियों के अंडे को छिलकों को सुखा के इसको बारीक करके इसके ऊपर में डाल दूँगा मैं। बस इतना काफ़ी है। और इसको अभी मिक्स कर दो और उसके साथ में ये पाउडर डाल दो। इससे पूरी विटामिन की इनकी पूर्ति हो जाएंगी बस, और इनका पेट भी, हाजमा भी अच्छा रहेगा। और इसका रिजल्ट कैसा है, कबूतर इसको पसंद करते हैं नहीं करते हैं, खाते हैं नहीं खाते हैं, मैं आपको अभी लाइव डेमो दिखा देता हूँ। ये देखो अभी आपके सामने ये रख रहा हूँ मैं, और अभी देखना रिजल्ट। ये आपके सामने में है। कबूतर बहुत ज़्यादा इसको पसंद करते हैं, लेकिन हफ्ते में एक ही बार देना है। ठीक है, इसके साथ में पाउडर मिक्स कर दिए हमने, फर्टिलिटी वाला दे दिए, क्योंकि इसके साथ में पूरे मिनरल्स और विटामिन इसको हो गए। और कभी भी मैं आपको एक टिप्स दे रहा हूँ, हर बार की तरह सीधा पकड़ ला के उल्टा पकड़ ला। देखो भाई, ये मिट्टी बनाना बहुत इम्पोर्टेंट है जो जिनके यहाँ पे अंदर में जो कबूतर है उनके लिए, क्योंकि ये मिट्टी से इनको फ़ायदा बहुत है ना। तो मैं आपको ये बता रहा था कि जो लोगों के पास में कबूतर है लेकिन फिर एक ही उसमें अंडे होता है, 2 अंडे देते हैं लेकिन एक ही बच्चा फूटता है, एक नहीं फूटता है, तो मैं आपको ये बताना चाह रहा था, मेरे भी पास में वही प्रॉब्लम है। ये देखो, तो एक अंडा लेके बैठेगा, एक नहीं बैठेगा। अभी तो वो ये नीचे में मिट्टी खा रहा है, तो उसके लिए ना भाई इस प्रकार से मैंने अभी नया चालू किया। ये पारोली जिसको हम लोग बोलते हैं, हमारे इधर में पारोली बोलते हैं। इसमें नहीं, ये बराबर दोनों अंडे लेके बैठते हैं, तो उसके वजह से ये देखो यहाँ पे लगा दिया हुआ है मैंने, 1 2 यहाँ पे भी लगा दिया, यहाँ पे भी लगा दिया, यहाँ पे भी लगा दिया। अंडे को वो टेम्परेचर बराबर मिलता, तो उसके वजह से बराबर चालू करता है वो। ठीक है, और रिजल्ट आपके सामने है। मिट्टी देखो किस प्रकार से खा रहे हैं वो लोग, है ना। तो ये यार आप लोग भी किया करो, ये बहुत ज़रूरी है, ये मिट्टी कर दिया करो। और जो मैं आपको दवा दिखाया था वो खांसी की 1 नंबर है, अपग्रेडेड वर्जन है, ऐसा समझ लो आप। वो भी काम करती है, लेकिन ये उससे और अच्छा काम करती है। अभी हम लोग देखेंगे ना कि ये देखो बहुत ज़ोरदार और बहुत शानदार बच्चा पाला हुआ है। इसको अभी से क्या बोलते हो आप अपने भाषा में, पाव मोज देखो, और इसकी ग्रोथ देखो, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। और एक बच्चा है, 1 मिनट। हाँ, ये देखो उसके बाजू में ही दूसरे खनी में ये थे, लेकिन आप लोगों को भी पता है कि अभी आज के तारीख में ये देखो 1 नंबर पाले हुए सब ने। देखो ना, ये देखो कितना एग्रेसिव है अभी से।
हाँ हाँ, ये देखो ये, हाँ हाँ, ले भाई ले ले, मार मार मार, हट हट। तो ऐसा है कि अच्छे से पाल रहे हैं तो इनका भी जो डाइजेशन होता है ना वो मिट्टी से बहुत प्रॉपर होता है। तो ऐसी रोज नहीं देने का इनको मिट्टी, वीक में एक बार या 2 बार आप दे सकते हो। ये देखो कितना शानदार बच्चा निकला हुआ है। मैं बस आपको बच्चा दिखा रहा हूँ, शौक करा रहा हूँ। इसके पाँव मुझे देखो एक नंबर निकले हुए हैं। वही है जो मैं आपको इसके पहले भी वीडियो में दिखाऊँ, भड़ंग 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 जो बोलता हूँ, बस ये भड़ंग का ही बच्चा है। और इसको रख देता हूँ इसकी जगह पे, और इनको भी इनके जगह पे रख देता हूँ। वीडियो प्रॉपर नहीं बनी होंगी भैया, क्या करते हो यार। कभी वीडियो बनाते रहता हो तो बीच में कॉल आ जाता है, कभी कुछ हो जाता है, कभी कैमरा हिल जाता है, तो यार उसमें हो जाता है ऐसा। ऐसा है, सभी खाएंगे मिट्टी, सबको पसंद है, ऐसा कुछ नहीं है। तो इसके बाद में मैं अभी दाना डालूंगा। मेरे पास में जो बीमारी आई थी वो टोटल पूरी तरीके से निकल चुकी है। ये देखो ये वोमिटिंग करके निकालेंगा। ये वोमिटिंग करके क्या निकाल रहा है मेरे को नहीं मालूम, क्योंकि मैंने तो अभी दाना डाला नहीं हूँ है। अब इसका कुछ नेचुरल होगा तो पता नहीं। तो चलो भाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पता नहीं आज की वीडियो कैसी बनी हुई है, जैसी भी बनी हुई है आपके भाई लोग को देख लो। आज का वीडियो शायद से प्रॉपर नहीं बना हो। तो इन्फॉर्मेशन यही था कि अगर आँख में पानी आ रहा है तो सबसे बढ़िया ये है भाई, फोकस हो जा, सिप्लॉक्स डी, ये 3 से 4 बार डाल दिया करो। आँखों में पानी आता है तो सबसे बढ़िया ट्यूब है। फिर उसके बाद में अगर कफ की बीमारी है तो ये है अजिथ्रोमाइसिन टैबलेट 500 mg। 500 mg और एक कबूतर को जाना चाहिए 50 mg से लेके तो 70 mg। 100 mg नहीं जाना चाहिए, 50 से 70 mg के बीच में जाना चाहिए। ठीक है, तो इसके मैं 6 भाग कर देता हूँ और सवेरे के टाइम में दे देता हूँ। इसके साथ में मैं एक टाइम है दिन में एक ही बार ये वाली देता हूँ। ठीक है, ये दोनों जेनेरिक का लिया हुआ है, सस्ता पड़ता है। तो इससे उसका वाली जो नेक्स्ट टाइम में जो दिखाया ना ये लियोसेट वाली, इसको एक ही बार देना है, दिन में एक ही बार देना है। और वो जो अजिथ्रोमाइसिन वाली बोला ना ये वाली, इसको दिन में आप 2 बार दे सकते हो 50-50 mg का बना के, मतलब 500 mg के आप 10 टुकड़े करके उसको सवेरे और शाम के टाइम में दे सकते हो। उससे खांसी को टोटल रिलीफ हो जाएगा, मेरी गारंटी है। रिजल्ट बहुत अच्छा है इसका, इसलिए बोल रहा हूँ मैं। देखो अभी सब जन खा रहे हैं इसको, और खाएंगे बहुत आराम से और बहुत चाव से खाएंगे। तो ठीक है, चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चलो बाय।